फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक कफ सिरप के बारे में डिस्कस करूंगा। बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि कई बार कोल्ड में या कई बार वो बाहर होते हैं, आउट ऑफ स्टेशन होते हैं, तो उस टाइम को वो खांसी आती है, उनके नाक से पानी बह रहा होता है या फिर कफिंग होती है। तो उस कंडीशन में वो डॉक्टर से मिल नहीं पाते, बट उस टाइम उनको एक फर्स्ट एड के लिए एक सिरप की रिक्वायरमेंट होती है जो उनके लिए बैकबोन बन सके। तो फ्रेंड्स, ये एक ब्रांड है फेंसिडिल डीएक्स, जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोफन, हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनामाइन मलेट होता है। फ्रेंड्स, इस तरह का जो कफ सिरप है, इसका मेनली जो इंडिकेशन रहता है वो कफ के लिए, स्नीजिंग के लिए और रनिंग नोज के लिए रहता है। कई बार हमारे गले में थ्रोट इन्फेक्शन होता है तो उसके लिए काफ़ी लाभदायक होता है, या कई बार इन्फ्लामेटरी होती है, गले में सूजन होती है, तो उसके लिए भी एक टेम्प्रेरी रूप से मतलब ये एक अच्छा इलाज होता है। हम ये नहीं कह सकते कि ये पूरी तरह से मतलब इन्फेक्शन को कवर कर लेगा। समटाइम्स में भी एंटीबायोटिक की रिक्वायरमेंट रहती है, बट हाँ, उस टाइम के लिए ये आपके लिए एक बूम रहेगा, आपके लिए रामबाण रहेगा। तो आप काफ़ी रिलीफ महसूस करोगे इसे लेने के बाद। फ्रेंड्स, कुछ हमारे दोस्तों के क्वेश्चन रहते हैं कि जो कफ सिरप है ये, यानी इस तरह कफ सिरप जो होता है, क्या वो उन मदर्स को देना चाहिए जो फीडिंग कराती हैं, बच्चों को दूध पिलाती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं? तो फ्रेंड्स, नो, हमें उन माताओं को ये कफ सिरप नहीं देना चाहिए जो ब्रेस्ट फीडिंग कराती है, बिकॉज ये ब्रेस्ट के थ्रू मिल्क में सिक्रीशन होके और बच्चे के माउथ में चला जाता है, जिससे हार्मफुल इफेक्ट्स होने के चांसेस रहते हैं। सो उस टाइम पे इसको मतलब नहीं देना चाहिए। और कुछ फ्रेंड्स मतलब ये क्वेश्चन रहते हैं कि कई बार वो ड्राइविंग करते हैं या कई बार हैवी मशीनरी का पे काम करते हैं, या वो बहुत ऊंचाई पे चढ़ के कुछ काम करते हैं, यानी स्टैंडिंग जॉब होती है या वर्किंग जॉब होती है वो तरह की, जैसे कि बहुत हाइट्स पे जाकर काम करते हैं। तो उस कंडीशन में क्या ये कफ सिरप सेफ़ रहता है? नो, ये कफ सिरप उस टाइम पर सेफ़ नहीं रहता। हमेशा अवॉइड करना चाहिए उन लोगों को जो ड्राइविंग कर रहे हैं या हाइट्स पे काम कर रहे हैं, या कुछ लोग जो ऑलरेडी मतलब इस तरह की उनको सेडेशन होती है, नींद आती है, तो उनको अवॉइड करना चाहिए। और इसके अलावा फ्रेंड्स, हमें जो है इसको लेकर मतलब ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इससे सेडेशन इफेक्ट निकलते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना काफ़ी है कि ये जो कफ सिरप है आप हमेशा अपने साथ कैरी कर सकते हैं, या फिर आप वहाँ से एक लोकल स्टोर से ले सकते हैं। बट इसमें रहता है कि ओपन करने के बाद विदिन 7 to 10 डेज इसको यूज करना होता है। आप इसको अगेन एंड अगेन इसको यूज नहीं कर सकते, या लॉन्ग टर्म इसको यूज नहीं कर सकते। ओपन करने के बाद जो उसकी सेल्फ लाइफ होती है, जो उसकी ज़िंदगी होती है, जो इसकी मतलब इसका जो एक इसको यूज़ करना चाहिए हमें, जहाँ तक ये यूज़फुल रहता है, तो वो 7 to 10 डेज रहते हैं ओपन करने के बाद। उसके बाद ये हार्मफुल इफेक्ट डालता है। और फ्रेंड्स, मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि इस तरह जो कफ सिरप होता है उसको बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना चाहिए, उसको एक डायरेक्टेड अमाउंट में लेना चाहिए, इस पर रिकमेंडेड डोज लेना चाहिए। यानी अडल्ट बंदा है तो उसके लिए 10 ml बीडी ले सकते हैं, 10 ml बीडी ले सकते हैं, या फिर 7 ml थ्राइस डे, दिन में 3 बार ले सकते हैं। बच्चों के लिए मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा। सो फ्रेंड्स, आप इसको यूज़ कीजिए और फीडबैक आप मेरे साथ शेयर कीजिए। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको ये अच्छा लगेगा और आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना, सब्सक्राइब करना और लाइक करना। थैंक यू।